नमस्ते। मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल ई कुंजी पर। आज हम आपको बता रहे हैं हिचकी रोकने के प्राकृतिक घरेलू उपाय। शरीर की नर्व्स में उत्तेजना होने से हृदय के नीचे इस डायाफ्राम में अचानक सिकुड़न हो जाती है। इससे स्वर यंत्र बंद होने से अंदर जाने वाली सांस रुक रुक कर आवाज के साथ चलती है। इसे ही हिचकी चलना कहते हैं। अपच होना, खांसी होना, तीखा खाना, जल्दी जल्दी भोजन करना और भावुक होना आदि हिचकी चलने के मुख्य कारण हैं। यदि आपको हिचकी चलना रुक नहीं रही तो आप इन प्राकृतिक घरेलू उपायों को करके देखिए, आपको अवश्य ही लाभ मिलेगा। एक पात्र में 250 ग्राम पानी ले लीजिए। इस पानी में 1 चम्मच राई मिला लीजिए और इस पानी को उबाल लीजिए। अब इस पानी को छान लीजिए और जब यह गुनगुना रह जाए तब इसे आप पिएं। इससे हिचकी चलना रुक जाती है। प्याज काटकर इसमें नमक मिलाएं और 1 घंटे के अंतराल से इसे खाएं। इससे हिचकी चलना रुक जाती है। 1 गिलास पानी में थोड़ा सा मीठा सोडा अच्छी तरह मिलाएं। इसे पीने से हिचकी कुछ ही देर में बंद हो जाती है। ऐसे ही अनेक घरेलू उपाय जानने के लिए आज ही हमारे चैनल ई कुंजी को सब्सक्राइब करें।